بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على ما أنعم وله الشكر على ما ألهم والثناء بما قدم من عموم نعم ابتدأها والسبوغ آلاء أسداها وتمام منن والاها وجمع عن الإحصاء عددها ونأى عن الجزاء أمدها وتفاوت عن الإدراك أبدها وندبهم لاستزادتها بشكرها لاتصالها واستحمد إلى الخلائق بإجزالها وثن بالندب إلى أمثالها ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين سيدنا ونبينا ومولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المنتخبين الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قالت فاطمة الزهراء سلام الله عليها أيها الناس اعلموا أني فاطمة وأبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم محترم سامعین کرام گزشتہ گفتگو میں آپ کی خدمت میں صدیقہ طاہرہ جناب فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کا ایک معرکۃ الآرا خطبہ جسے خطبہ فدق کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، جسے خطبہ لمہ بھی کہا جاتا ہے، اس خطبے سے کچھ گزارشات آپ کی خدمت میں پیش کی تھیں۔ اس خطبے میں بی بی نے سب سے پہلے توحید کا بیان کیا، توحید کے بعد رسالت کا بیان کیا، رسالت کے بعد کس انداز میں اللہ کے رسول نے اس رسالت کو پہنچایا اس کو بیان کیا، پھر اس کے بعد بعثت سے پہلے اور بعثت کے بعد عرب معاشرے کی کیا حالت تھی اس کو بیان کیا، اور پھر اس کے بعد بیان کیا کہ کس طریقے سے رسول اللہ کے ساتھ ساتھ مالائے کائنات امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کی راہ میں جہاد کیا اور مسلسل کوشش کرتے رہے، یہاں تک کہ اپنی آخری حد تک کوشش کی رسول اللہ کے اس اسلام کو پہنچانے کے لیے، اور پھر آخر میں بی بی نے اپنا شکوہ پیش کیا کہ تم لوگ عیش و عشرت میں آ گئے، یعنی بعد اس کے کہ جب تم خوف کی زندگی بسر کر رہے تھے رسالت سے پہلے، رسالت کے بعد جب میرے بابا کے ذریعے سے تمہیں عزت ملی اور تمہارا ایک نام معاشرے میں کہے جانے کے لائق ہوئے، تو اس کے بعد پھر تم ہمارے تعاقب میں بیٹھے رہے اور تم انتظار کر رہے تھے کہ کب ہم پر کوئی مصیبت نازل ہو، اور جیسے ہی ہم پر مصیبت نازل ہوئی تم نے اتنا بھی انتظار نہیں کیا کہ ابھی تو میرے بابا کی قبر کی مٹی بھی خشک نہیں ہوئی تھی۔ یعنی بیوی کے جملے بڑے عجیب ہیں اس خطبے میں، یعنی یہ سارا کام تم نے کتنی جلدی کیا کہ تم نے اتنا بھی انتظار نہیں کیا کہ ابھی رسول اللہ کو صحیح طریقے سے قبر میں اتارا جائے، اور اس سے پہلے ہی تم نے ایک صفیفے میں جا کر خلافت کے متعلق معاملات کو طے کیے، اور وہ خلافت کے جس کو اللہ کے رسول معین کر کے گئے تھے اس سے رخ پھیرا، اس کو غصب کیا، اور پھر اس کے بعد وہ تمام معاملات، اور پھر اس کے بعد آخر میں بی بی نے جو شکوہ پیش کیا وہ یہ تھا کہ تم کہتے ہو کہ میری کوئی میراث نہیں ہے۔ بی بی نے قرآن مجید سے تقریباً 7 آیت کی تلاوت کی جس سے ثابت ہوتا ہے کہ میری میراث ہے، 2 آیتیں وہ کہ جو خصوصاً انبیاء کی میراث کے بارے میں ہیں، اور اس کے علاوہ دیگر وہ آیات جو عمومی ارث کے متعلق ہیں۔ اس لیے
जो अज़्ज़कर मिसलु हज़्ज़ुल उनसैन के लड़के को दो बराबर हिस्सा मिलेगा, इसी तरीके से उलुल अरहाम अवला बाज़ुहुम मिन बाज़, जो रिश्तेदार हैं उनमें से बाज़ बाज़ से ज़्यादा करीबी हैं विरासत के हवाले से, और दीगर आयत की बीवी ने तिलावत की। फिर इसके बाद एक मुकालमा हुआ खलीफ़ा के दरमियान और बीवी के दरमियान, और ख़लीफ़ा की जानिब से वही एक हदीस मनगढ़ंत हदीस पेश की गई, जिस पर फिर बीवी ने कहा कि क्या तुम ये समझते हो कि मेरे बाबा कुरान मजीद से मुंह मोड़ने वाले थे, यानी तुम ये हदीस सुना रहे हो ये हदीस कुरान मजीद के मुखालिफ है, कैसे मुमकिन है कि मेरे बाबा जो कुरान मजीद को लेकर आए हैं वो एक ऐसी हदीस इरशाद फरमाए जो कुरान मजीद से मुखालफत रखती हो, मुमकिन नहीं है। फिर उसके बाद कहा कि क्या तुम मेरे बाबा और उनके भाई यानी अली इब्न अबी तालिब से ज़्यादा कुरान को समझते हो, क्या तुम उनसे ज़्यादा उमूम और खसूस को जानते हो, यकीनन ऐसा नहीं है, माशरे में रसूलुल्लाह से बढ़कर कोई कुरान जानने वाला नहीं है, और रसूलुल्लाह के बाद बिल इत्तेफाकुल मुस्लिमीन जो कुरान मजीद का जानने वाला है सबसे ज़्यादा आलिम है वो मौलाए कायनात अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ादा गिरानी। जैसे कि नहजुल बलागा में मौलाना ने इरशाद फरमाया कि मैंने रसूल की कैसे इत्तेबा की, इन्नी अत्तबअतुर रसूल का इत्तेबा फसील अथर उम्मह, मैंने रसूलुल्लाह की ऐसे इत्तेबा की कि जैसे ऊँटनी का बच्चा अपनी माँ के पीछे चलता है, यानी ऊँटनी का बच्चा कभी भी अपनी माँ से जुदा नहीं होता है, कहा मैंने ऐसे रसूलुल्लाह की इत्तेबा की है। यहाँ तक के फरमाया कि कोई आयत नाजिल नहीं होती थी, अगर सफ़र में नाजिल होती थी तो रसूलुल्लाह मुझे बयान फरमाते थे, हज़र में नाजिल होती थी रसूलुल्लाह मुझे बयान फरमाते थे, और अगर आयत के नाजिल होने के वक्त मैं मौजूद नहीं होता था तो जब वो मैं आता था रसूलुल्लाह की खिदमत में तो अल्लाह के रसूल मुझ पर वो आयत पढ़ कर तिलावत फरमाते थे। लिहाजा कोई ऐसी आयत नहीं है कि कुरान मजीद के बारे में तुम मुझसे पूछो कि आए ये मक्की है या मदनी है, सफ़र में नाजिल हुई है या हज़र में नाजिल हुई है, ये नासिख है या मनसूख है, मुहकम है या मुतशाबे है, कोई ऐसी आयत नहीं है मगर ये कि मैं हर उस आयत के बारे में तुम्हें खबर दूंगा कि आए ये मक्की है या मदनी है, सफ़र में नाजिल हुई या हज़र में नाजिल हुई, मुहकम है या मुतशाबे है, इसकी तफसीर क्या है, इसकी तावील क्या है, तमाम सवालों के जवाब ये अली इब्न अबी तालिब देगा। तो फरमाए कि क्या तुम मेरे बाबा और अली इब्न अबी तालिब से ज़्यादा कुरान को जानने वाले हो। फिर इसके बाद बीवी ने एक अजीब जुमला इरशाद फरमाया कि तुम जो कहते हो कि अंबिया की मीरास नहीं होती, यानी मुखातिब किया खलीफा वक्त और कहा कि अतरस अबाक वलम अरिसु, कि क्या तुम अपने बाबा की मीरास, क्या कुरान में ये बात लिखी हुई है कि तुम अपने बाबा की मीरास पाओ लेकिन मैं अपने बाबा की मीरास ना पाऊँ, कैसे मुमकिन है। यहाँ तक कि फिर बीवी ने यह भी कहा कि क्या तुम ये गुमान करते हो कि जो दो अलग अलग मजाहिब के लोग हैं वो आपस में एक दूसरे से मीरास नहीं पाते हैं, तो क्या तुम ये गुमान करते हो कि नाऊज़ुबिल्लाह सुम्मा नाऊज़ुबिल्लाह मेरे बाबा का दीन कुछ और था मेरा दीन कुछ और है, मुमकिन नहीं है, हम दोनों एक ही दीन पर हैं और एक दीन वाले आपस में मीरास पाते हैं, कैसे मुमकिन है। तो ये पूरा शिकवा बीवी ने बयान किया। तौहीद के बाद जो सबसे पहला यानी तौहीद को बयान करने के बाद जो बीवी ने बयान किया वो मकाम रिसालत को बयान किया, और फिर उसके बाद किस तरीके से रसूलुल्लाह ने उस रिसालत को पहुंचाया उसको बयान किया। फरमाया कि अशहदु अन्ना अबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलि वसल्लम अब्दुहु व रसूलुहु, सलात पढ़े मोहम्मद, एक बुलंदतरीन सलात पढ़ दीजिए मोहम्मद वाले, कि मैं गवाही देती हूँ कि मेरे बाबा मोहम्मद अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं, मैं गवाही देती हूँ। अब ये जो अभी का लफ्ज़ है ना, अशहदु अन्ना अभी, मैं गवाही देती हूँ कि मेरे बाबा, ये अभी का लफ्ज़ कई जगह पर इस खुतबे में बीवी ने इस्तेमाल किया है, कई जगह पर, यानी बार बार तारुफ करा रही हैं अपना कि मेरे बाबा ने ये किया, मेरे बाबा ने ये किया, ये नहीं कहा कि रसूलुल्लाह ने ये किया, कहा कि मेरे बाबा ने ये किया। यहाँ तक कि जब रिसालत का तारुफ करवा चुकी तो कहा कि अगर ये जो हस्ती जिसका मैंने तारुफ कराया है अगर तुम अपने मर्दों में इसको देखोगे तो किसी को मेरे बाबा के अलावा ना पाओगे, यानी ये जो इतनी अजीमुल मर्तबा शख्सियत है वो किसकी शख्सियत है, मेरे बाबा की शख्सियत अभी, और अगर तुम अपने मर्दों में देख अगर तुम अपनी औरतों में देखोगी तो किसी को इसका अपना बाप ना पाओगी सिवाय मेरे, और अगर अपने मर्दों में देखोगी तो किसी को सिवाय अली इब्न अबी तालिब के किसी को इसका भाई नहीं पाओगी, यानी अपना रिश्ता भी मुतारिफ कराया
मौलाए कायनात का रिश्ता मुतारिफ़ कराया कि देखो ये जो इतनी अजीम उल मरतबा शख्सियत है ये कौन है, मेरे बाबा है। ये इतनी अजीम उल मरतबा शख्सियत है ये कौन है, ये मेरे शोहर के चचाजाद भाई हैं। और कई मकाम पर बीवी ने अभी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, अभी मेरे बाबा बार बार अभी कह रही हैं। ये क्यों बार बार अभी कह रही हैं, इसलिए कि बीवी जो ये खुतबा दे रही हैं उम्मत को समझाना ये चाह रही हैं कि तुम हमें पहचानो कि हमारी निस्बत क्या है रसूलुल्लाह से, यानी उम्मत में और अहले बैत में फ़र्क करो, हम आम उम्मत की तरह नहीं हैं, हम रसूल के अहले बैत में शुमार होते हैं, हमारी निस्बत रसूलुल्लाह से मिन्नियत की है। मिन्नियत का क्या मतलब है, हुसैन मिन्नी वाना मिनल हुसैन, मैं हुसैन से हूँ हुसैन मुझसे, अल हसन मिन्नी व आना मिन, हसन मुझसे है मैं हसन से हूँ। बीवी फातिमा के बारे में फरमाया कि फातिमा तो बज़अतु मिन्नी, फातिमा मेरा टुकड़ा है, फातिमा तो रूही अल्लती बैन जंबई, फातिमा मेरी वो रूह है जो मेरे दो पहलू के दरमियान है। यहाँ तक कि रिवायत मौजूद है कि अल्लाह के रसूल कसरत से बोसे लिया करते थे बीवी फातिमा की गर्दन के, कसरत से। यहाँ तक कि जब देखा उम्मुल मोमिनीन ने तो एक मरतबा हसद के मारे कहने लगी कि या रसूलल्लाह देख रही हूँ कि आप कसरत से फातिमा की गर्दन के बोसे ले रहे हैं। तो अल्लाह के रसूल ने पूरा मिराज का वाकया सुनाया कि किस तरीके से फातिमा को मेरे सुल्ब में रखा गया। फिर अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि तुम जो ये देख रही हो कि मैं फातिमा की गर्दन के बोसे ले रहा हूँ, जन्ना में नह रहा, क्योंकि फातिमा की गर्दन से मुझे जन्नत की खुशबू आती है, जन्नत की खुशबू आती है। मौलाए कायनात के मुतालिक क्या फरमाया, सूरह बरात की आयत नाजिल हुई, पहले भेजा एक हस्ती को जिब्रील अमीन नाजिल हुए, या रसूलुल्लाह ये आयत या आप लेकर जाएंगे या वो लेकर जाएगा जो आपसे होगा, औ रजुल मिनका, या वो लग शख्स लेके जाएगा जो आपसे होगा। इसका मतलब है कि जो गया है वो रसूलुल्लाह से नहीं है, जो अभी गया है वो रसूलुल्लाह से नहीं है। बुलाया गया और मौलाए कायनात को भेजा गया। यहाँ तक कि जंगे ओहद में जब अल्लाह के रसूल तन्हा रह गए और अल्लाह के रसूल का दिफा करने वाले मौलाए कायनात और चंद सहाबी थे, और मौलाए कायनात ने भरपूर तरीके से रसूलुल्लाह का दिफा किया, जिब्रील अमीन नाजिल हुए, कहने लगे वल्लाही लही अल्मुआसात, खुदा की कसम ये अली जिस तरीके से आपका दिफा कर रहे हैं यही हमदर्दी का हक है, यानी असल हक यही था मुसलमानी का कि आपका दिफा इसी तरीके से करना चाहिए था कि जैसे अली इब्न अबी तालिब कर रहे हैं। इस पर रसूलुल्लाह ने कहा कि क्यों कर अली मेरा ऐसा दिफा ना करे, इन्नहु मिन्नी व अना मिन, मैं अली से हूँ अली मुझसे। और इस पर जिब्राइल ने कहा कि वह अना मिनकुमा, मैं तुम दोनों से हूँ। तो ये जो मिन्नियत का रिश्ता है ना, इसको समझने की ज़रूरत है, और इसी को बीवी फातिमा बार बार समझा रही हैं अभी अभी कहकर कि देखो मैं जो इस मकाम पर खड़ी हुई हूँ ये एक उम्मती की हैसियत से नहीं आई हूँ तुम्हारे पास कि तुम समझो कि मैं एक उम्मती हूँ, यानी जिस तरीके से और मुसलमान हैं मैं भी एक मुसलमान औरत हूँ, नहीं, मेरा कुछ और रिश्ता है रसूल खुदा से जो तुम्हारा नहीं है, मेरे शौहर का कुछ और रिश्ता है रसूलुल्लाह से जो तुम्हारा नहीं है। इसलिए बार बार ताकीद कर रही हैं कि अभी अशहदु अन्ना अभी, वरना हम सब क्या करते हैं, अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, गवाही देता हूँ कि मोहम्मद अल्लाह के रसूल है, अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। लेकिन बीवी कह रही कि अशहदु अन्ना अभी, मेरा बाबा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे हैं उसके रसूल हैं। सलात पढ़ दीजिए मोहम्मद व आल मोहम्मद। यहाँ तक कि रिवायत कहती है कि जब ये वाली आयत सूरह नूर की आयत नाजिल हुई कि ला तजअलू दुआ रसूल बैनकुम का दुआ बाज़कुम लिबाज़, देखो हमारे रसूल को इस तरीके से मत पुकारो कि जैसे तुम लोग आपस में एक दूसरे को पुकारते हो। ये सूरह नूर की आयत है, यानी ये आयतें इस बात की शाहिद हैं कि रसूलुल्लाह को उस हैसियत से नहीं पहचाना गया कि जिस हैसियत से पहचाना जाना चाहिए था। और ये फ़कत सूरह नूर की बात नहीं है, सूरह अहज़ाब में भी यही फरमाया है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तरफ़ऊ अस्वातकुम फ़ौका सौतिन नबी, ऐ साहिबान ईमान अपनी आवाज़ों को हमारे नबी की आवाज़ पर बुलंद ना करो, वला तजहरू लहू
कजह वला तजहरु लहू बिलकौल कजहरि बाज़िकुम बाज़ा, और हमारे रसूल को ऐसे मत पुकारो कि जैसे आपस में एक दूसरे को पुकारते हो। तो ये अदब सिखलाना ये बता रहा है कि मुसलमानों ने उस हैसियत से नहीं पहचाना रसूलुल्लाह को, समझते थे कि हमारे जैसा एक इंसान है, जैसे हम इंसान हैं वैसे ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लिहाजा उनको उसी तरीके से पुकारते थे। तो अल्लाह ने मना किया, देखो जब हमारे रसूल को पुकारो तो ऐसे ना पुकारो कि जैसे आपस में एक दूसरे को पुकारते हो। तो रिवायत कहती है कि जब ये आयत नाजिल हुई तो बीबी फरमाती हैं कि हिब्तु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन अकूल लहू या अबता। जब यह आयत नाजिल हुई तो मैंने गुरेज किया कि मैं अपने बाबा को या अबता कहकर पुकारूं, क्योंकि बीबी समझ रही हैं, अगरचे के मुसलमान नहीं समझ रहे हैं लेकिन बीबी समझ रही हैं कि आयत का मतलब क्या है कि अपने हमारे रसूल को ऐसे मत पुकारो जैसे आपस में एक दूसरे को पुकारते हो। तो कहा कि मैंने दो तीन मर्तबा अल्लाह के रसूल घर में तशरीफ़ लाए, मैंने कहा कि या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल ने मुँह मोड़ लिया, फिर कहा कि या रसूल अल्लाह, फिर मुँह मोड़ लिया, फिर तीसरी मर्तबा कहा कि या रसूल अल्लाह, फिर मुँह मोड़ लिया। तो अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया कि फा इन्नहा लम तंजल फीका वला फी अहलिका वला फी नस्लिक, ये आयत न तेरे बारे में है, न तेरे अहल के बारे में, न तेरे नस्ल के बारे में है। यानी इससे समझ में आया कि घर के बाहर वाले अफराद और हैं, घर के अंदर वाले अफराद और हैं, अहले बैत कुछ और हैं और उम्मती कुछ और हैं। फरमाया कि फातिमा ये आयत तेरे बारे में नाजिल नहीं हुई है, तेरे अहल के बारे में, तेरी नस्ल के बारे में ये आयत नाजिल नहीं हुई है। कोली या अबता, उसी तरीके से जैसे पहले कहा करती थी या अबता, ऐ मेरे बाबा, कब वैसे ही मुझे पुकारो, या रसूलुल्लाह ना कहो, वैसे ही मुझे पुकारो। फइन्नहा अहया लिलकल्ब व अरदा लिर्रब, जब तुम कहती हो कि या अबता तो या अबता कहने से मोहम्मद का दिल जिंदा हो जाता है। वह अरज़ा लिर्रब, जब तुम कहती हो या अबता तो ये परवरदिगार को ज़्यादा राज़ी करने वाला है बनिस्बत तुम कहो कि या रसूलल्लाह। तो ये फातिमा की हैसियत है, फातिमा की हैसियत है। इसी तरीके से एक और आयत में खुदावंद ने करीम ने शायद फरमाया कि मा काना मुहम्मदुन अबा अहद मिन रिजालिकुम वलकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबियीन। देखो ये जो हमारा रसूल है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तुम्हारे मर्दों में से किसी का बाप नहीं है, तुम्हारे मर्दों में से किसी का बाप नहीं है। मा काना मुहम्मदुन अबा अहद मिन रिजालिकुम, तुम्हारे मर्दों में से किसी का बाप नहीं है, वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबीयीन, मगर ये मोहम्मद रसूलुल्लाह अल्लाह का भेजा हुआ पैगंबर है और खातमुन नबीयीन है, इस पर नबूवत को हमने ख़त्म कर दिया है। तो अब अल्लाह ने कहा कि देखो तुम्हारे मर्दों में से किसी का बाप नहीं है, इसका मतलब ये है कि हर एक का बेटा, उम्मत का बेटा अलग था, अली इब्न अबी तालिब का बेटे अलग है, इसलिए कि तुम्हारे मर्दों में से किसी का बाप नहीं है, लेकिन हसन और हुसैन रसूलुल्लाह के बेटे हैं। भाई ये फ़र्क क्यों है? ये फ़र्क इस वजह से है कि उम्मती अलग है, अली इब्न अबी तालिब अलग है, लिहाजा उम्मती के बेटे रसूलुल्लाह के बेटे नहीं हैं लेकिन अली के बेटे रसूलुल्लाह के बेटे हैं। कि रसूलुल्लाह ने फरमाया कि इन्नल हसन वल हुसैन इब्ना, या हसन हुसैन मेरे बेटे हैं। यही वजह है कि जब आए मुबाहला नाजिल हुई फकुल तआलौ नदउ अबनाअना व अबनाअकुम व निसाअना व निसाअकुम व अनफुसना व अनफुसकुम फनजअल लअनत फसुम नबतहिल फनजअल लअनतल्लाहि अलल काज़िबीन। कह दीजिए ऐ रसूल कि तुम अपने बेटों को लाओ, हम अपने बेटों को लाते हैं, तुम अपनी औरतों को लाओ, हम अपनी औरतों को लाते हैं, तुम अपने नफ्सों को लाओ, हम अपने नफ्सों को लाते हैं। 10 हिजरी की आयत है, 10 हिजरी मदीने में हुकूमत कायम हो चुकी है, न जाने कितने मुसलमान बच्चे पाए जाते हैं मदीने में, कितने मुसलमान मर्द पाए जाते हैं, कितनी मुसलमान औरतें पाई जाती हैं, लेकिन इसके बावजूद अल्लाह के रसूल ने ना उम्मत के किसी सिद्दीक को लिया, ना उम्मत की किसी सिद्दीका को लिया। लिया तो सिद्दीक अकबर अली इब्न अबी तालिब को लिया, सिद्दीका ताहिरा फातिमा ज़हरा को लिया, हसनैन शरीफैन सैयदा शबाब अहले जन्ना को लिया। अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
तो अबनाना का जो रुतबा मिला है वो हसन और हुसैन को मिला है, अबनाना। हालांकि आयत कह रही है कि मा काना मुहम्मदुन अबा अहद मिन रिजालिकुम, ये हमारा मोहम्मद तुम्हारे मर्दों में से किसी का बाप नहीं है, तो समझ में ये आया कि तुम्हारे मर्द और हैं और फातिमा के बच्चे और हैं, अली इब्न अबी तालिब और हैं, हसन और हुसैन और हैं। इसी फ़र्क को समझाने के लिए बीवी बार बार इस खुतबे में कह रही हैं कि अभी मेरे बाबा, मेरे बाबा, मैं गवाही देती हूँ कि मेरे बाबा अल्लाह के बंदे हैं, अल्लाह के रसूल हैं। इख्तारहू वंतजबहू क़ब्ल अन अरसलहू, अब यहाँ से रिसालत का बयान है, मकाम रिसालत को बयान कर रही बीवी, मकाम मोहम्मद अरबी को बयान कर रही है कि अल्लाह ने मेरे बाबा को चुना, मेरे बाबा को इख्तियार किया। कब इख्तियार किया? क़ब्ल अन अरसलहू, क़ब्ल इसके कि उनको रसूल बनाकर भेजता। यानी बतलाना ये चाह रही हैं कि मेरा बाबा 40 साल में नबी नहीं बना है, कि 40 साल हुए तो नबी बना, नहीं, उस वक्त नबी था जब आदम गिल और मिट्टी के दरमियान थे, गिल और पानी के दरमियान थे, उस वक्त भी नबी था। तो फरमाया कि इख्तारहू वंतजबहू क़ब्ल अन अरसलहू, क़ब्ल इसके कि मेरे बाबा को रसूल बनाकर भेजा, अल्लाह ने मेरे बाबा को इख्तियार किया, मुंतखब किया। वसम्माहू क़ब्ल अन इज्तबलहू, क़ब्ल इसके कि मेरे बाबा को खुदावन्ने करीम खल्क करता, मेरे बाबा का नाम रखा। मेरे बाबा का नाम, यानी नाम रखने वाली कौन हस्ती है? खुदावन्ने करीम है। खुदावन्ने करीम ने मेरे बाबा का नाम रखा, कब? क़ब्ल इसके कि उनको खल्क करता। यानी खुदा जो कि अल्लामुल गुयूब है, जो जानता है कि किस हस्ती को खल्क कर रहा हूँ। यानी आप और मैं जब बच्चे का नाम रखते हैं तो नेक फाल के तौर पर रखते हैं, और मुस्तहब भी ये बात कि बच्चे का अच्छा नाम रखा जाए। बाप पर बच्चे का हक ये है कि उसका अच्छा नाम रखा जाए, यहाँ तक कि विलादत से पहले ही बच्चे का नाम रखा जाए। इसलिए कि रिवायत कहती है कि अगर तुमने ऐसा ना किया और खुदा ना खास्ता बच्चा साकित हो गया, तो क़यामत के दिन ये बच्चा अपने वालदैन का दामन पकड़ेगा और कहेगा कि हर एक को उसके नाम से पुकारा जा रहा है, तुमने मेरा नाम क्यों नहीं रखा। लिहाजा विलादत से पहले नाम रखा जाए। कहा कि मालूम ना हो कि लड़का होगा या लड़की, कहा कि ऐसा नाम रखो कि जो लड़के के लिए भी इस्तेमाल होता हो, लड़के के लिए भी इस्तेमाल होता हो। यानी जो मुश्तरक नाम होते हैं आजकल माशरे में, कुछ नाम ऐसे होते हैं जो लड़की में भी रखे जाते हैं, लड़की के लिए भी रखे जाते हैं, लड़के के लिए भी रखे जाते हैं। मसलन शमीम एक नाम है, मसलन इरम एक नाम है, ये लड़कियों का भी नाम होता है, लड़कों का भी नाम होता है। बहरहाल तो फरमाया कि बच्चे का नाम रखो, यहाँ तक कि इसी रिवायत में कहती है कि जनाब मोहसिन अभी दुनिया में नहीं आए थे, रसूलुल्लाह ने जनाब मोहसिन का नाम मोहसिन रखा। यानी अभी दुनिया में नहीं आए हैं जनाब मोहसिन, उसके बावजूद रसूलुल्लाह ने नाम रखा है जनाब मोहसिन का, मोहसिन हसन हुसैन और मोहसिन। तो अल्लाह ने नाम रखा है, आप और हम नाम रखते हैं किस वजह से? ताकि एक नेक फाल हो, अच्छा नाम रखें। नाम का असर होता है किरदार के ऊपर, एक किस्म की तासीर होती है, आप जितना अच्छा नाम रखेंगे वो नाम असर करता है बच्चे के किरदार के ऊपर। लेकिन उसके बावजूद आपको मालूम नहीं होता कि आपका बच्चा क्या बनेगा। मुमकिन है कि आपने नाम रखा हो सादिक और बड़ा होकर उतना ही झूठा बने, हर वक्त झूठ बोले, मुमकिन है या नहीं है? आपने नाम रखा हो अमीन, बड़ा होकर वो खैरतकार निकले, मुमकिन है? तो आपको मालूम नहीं है, नेक फाल के तौर पर आप नाम रखते हैं। लेकिन जब नाम रखने वाली वो हस्ती हो जो बच्चे के माजी को भी जानती है, मुस्तकबिल को भी जानती है और हाल को भी जानती है, वो जब किसी बच्चे का नाम रखे मोहम्मद, तो किरदार इस कदर तारीफ के लायक होगा कि उसको मोहम्मद कहा जाएगा। सम्माहू क़ब्ल अन इज्तबलहू, क़ब्ल इसके कि मेरे बाबा को खल्क करता, खुदावन्ने करीम ने मेरे बाबा का नाम रखा। मुस्तफ़ाहू क़ब्ल अन इब्तअसहू, क़ब्ल इसके कि मेरे बाबा को नबी बनाकर भेजता, अल्लाह ने मेरे बाबा का इस्तीफ़ा किया। इस्तीफ़ा किया यानी चुन लिया। चुन लिया के माने क्या होते हैं, मैं आपकी खिदमत में पेश करूँगा। इज़िल ख़लाइक़ु बिल गुयूब, बिल गुयूब मकरूना, मकनूना,
ये सब किस वक्त हुआ, यानी मेरे बाबा का इंतखाब किस वक्त हुआ, मेरे बाबा का नाम कब रखा गया, कब मेरे बाबा को चुना गया, जब तमाम की तमाम खिलकत पर्दा अदम में थी, यानी कोई नहीं था, एक वो परवरदिगार था, एक माबूद, दूसरा आबिद, उसके अलावा कुछ था ही नहीं, न ज़मीन न आसमान न चरिन न परिन न सूरज न सितारे न जिन्नात न फरिश्ते न मलाइका, कुछ भी नहीं था। अव्वलु मा खलक़ल्लाहु नूरी, पहली वो हस्ती की जिसको खुदावंद ने खल्क करीम ने खल्क किया वो मेरा नूर था। उस वक्त यानी जब तमाम की तमाम खिलकत पर्दा अदम में थी, उस वक्त मेरे बाबा को चुन लिया, चुना गया, इस्तीफा हुआ। इसका मतलब यह है कि जो हुज्जत खुदा होती है उसका इस्तीफा होता है, यानी उसको सिलेक्ट किया जाता है, इलेक्ट नहीं किया जाता, उसका इस्तीफा होता है। इन्नल्लाह अस्तफा आदमा व नूहन व आला इब्राहिम व आला इमरान अलल आलमीन, अल्लाह ने चुन लिया आदम को, नूह को, आले इब्राहिम को, आले इमरान को, किस पर चुन लिया, अलल आलमीन, आलमीन पर चुन लिया। ये नहीं कहा कि आलमीन में से चुन लिया, मिनल आलमीन नहीं है, अलल आलमीन है। अलल आलमीन का मतलब क्या है कि चुन लिया, यानी आलमीन पर इनको हुज्जत करार दिया, ये हुज्जत है। आदम, नूह, आले इमरान, आले इब्राहिम, ज़ुर्रियतम बादुहा मिन बाद, ये इनमें से बाज़ की ज़ुर्रियत थी। फिर आयत में इरशाद हुआ, खुदावंद करीम ने इरशाद फरमाया कि वह वहबना लहू इसहाक व याकूब, हमने इब्राहिम को इसहाक और याकूब अता किए। वकुल्लन हदैना व नूहन हदैनाहु मिन क़ब्ल, इन सब की हमने हिदायत की, खुदा कह रहा है कि हमने हिदायत की इनकी, और इससे पहले हमने नूह की हिदायत की। व मिन ज़ुर्रियती दाऊद व सुलेमान व अय्यूब व यूसुफ व मूसा व हारून, इब्राहिम की ज़ुर्रियत में से ये सारे अंबिया थे, हज़रत अय्यूब, हज़रत यूसुफ, हज़रत हारून, ये सारे हज़रत इब्राहिम की ज़ुर्रियत में से थे। व कज़ालिका नज़्ज़िल मुहसिनीन, हम इसी तरीके से नेक काम करने वालों को जजा देते हैं। व ज़करिया व यहया व इलियास, ये चार अंबिया, ये भी हज़रत इब्राहिम की ज़ुर्रियत में से थे। कुल्लु मिनस सालिहीन, इस जुमले को जहन में रखिएगा, कुल्लु मिनस सालिहीन, ये जितने भी अंबिया हज़रत इब्राहिम की ज़ुर्रियत से थे सब के सब साले थे, इनका किरदार साले था, कि किरदार में कोई कजी नहीं थी। यानी आप ये देखिए कि हज़रत लूत जैसी कौम ने भी लूत के बारे में ये नहीं कहा कि लूत का तो अपना किरदार फासिद है, यानी दीगर तोहमतें लगाई हैं, अंबिया पर तोहमतें लगी हैं कि तुम झूठे हो, मिसाल के तौर पर तुम जादूगर हो या तुम पहलों के किस्से बयान करते हो, सब ने ये तोहमतें लगाई हैं, लेकिन कहीं कुरान मजीद में किसी भी नबी के मुतालिक आपको ये नहीं दिखेगा कि उसकी कौम ने खुद उस नबी से कहा हो कि तुम्हारा तो अपना करेक्टर सही नहीं है। इसलिए खुदावंद करीम ने कहा कि कुल्लु मिनस सालिहीन, हर एक साले बंदा था, यानी उसके किरदार में, उसके करेक्टर में कोई कजी नहीं थी। यही वजह है कि आप सुनते हैं कि रसालत से पहले जाहिलियत का माशरा रसूलुल्लाह को सादिक और अमीन कहता था। क्यों सादिक और अमीन कहते हैं, इसलिए कि जान रहे हैं कि मोहम्मद के किरदार में कोई कजी नहीं है। लिहाजा कहा कि मैं अगर तुमसे कहूं कि इस पहाड़ी की पुश्त से एक लश्कर है जो तुम पर हमला करने वाला है, क्या तुम मेरी बात की तस्दीक करोगे, कहा क्यों नहीं करेंगे, हमने आपको कभी झूठ बोलते नहीं देखा। ये किरदार की जमानत है। कुल मिनस सालिहीन, इनमें से हर एक साले बंदा था। व इस्माईल व यसअ व यूनुस व लूतन, कुल्लन फज़लना अलल आलमीन, ये चार अंबिया भी हज़रत इब्राहिम की ज़ुर्रियत में से थे, इनमें से हर एक को हमने आलमीन पर फजीलत बख्शी, आलमीन पर फजीलत बख्शी। कुल्लन हदैना, हर एक को हमने हिदायत दी। कुल मिनस सालिहीन, इनमें से हर एक साले बंदा था। कुल्लन फज़लना अलल आलमीन, इनमें से हर एक को हमने आलमीन पर फजीलत दी। और फिर इसके बाद खुदावंद करीम ने इरशाद फरमाया कि वमिन आबाइहिम व ज़ुर्रियातिहिम व इख़वानिहिम वज्तबैनाहुम व हदैनाहुम इला सिरातिल मुस्तकीम, हमने इनके आबाओ अजदाद में से भी, इनकी ज़ुर्रियत में से भी, इनके भाइयों में से भी नबूवत को इंतखाब किया, नबी बनाए, इन सब को हमने चुना। वज्तबैनाहुम, हमने इनको चुना, वहाँ पे था इस्तफा, हमने इस्तफा किया, इस्तफा और इज्तबा के माने एक ही हैं, हमने इनको चुना।
وَحَدَيْنَاهُمْ إِلَى صِرَاطِ مُسْتَقِيمٍ, इन सब की हमने हिदायत की सिरात मुस्तकीम की तरफ। أُولَٰئِكَ الَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ وَالْحُكْمَ وَالنُّبُوَّةَ, ये तमाम वो अफराद थे कि जिनकी सलाहियत क्या थी, इनकी खासियतें क्या थी, कुल्लन हदईना, सब की हिदायत हमने की, कुल्लु मिन अस्सालिहीन, इनमें से हर एक साले बंदा था, कुल्लन फजलना अलल आलमीन, इनमें से हर एक को हमने फजीलत बख्शी, वजतबैनाहुम वहदैनाहुम, इनमें से हर एक को हमने चुना और हमने इनकी हिदायत की, इनकी सिफात ये थी, जिनकी सिफात ये थी उनको हमने किताब भी अता की, हुक्म भी अता किया और नबूवत भी अता की। यानी जो हुज्जत खुदा हो उसमें कम अज़ कम ये चार सिफात पाए जाने चाहिए कि वो अल्लाह की जानिब से हिदायत लेकर आए, अपने जैसे किसी बंदे से हिदायत ना ले, उसका किरदार साले हो, उसके किरदार में कोई कजी ना हो, और वो अपने ज़माने के तमाम अफराद पर फजीलत रखता हो, ऐसा ना हो कि कोई उससे ज़्यादा आबिद हो, कोई इससे ज़्यादा जाहिद हो, कोई उससे ज़्यादा सखी हो, कोई उससे ज़्यादा आलिम हो, नहीं ऐसा नहीं हो सकता। जो हुज्जत खुदा है वो अपने ज़माने के तमाम अफराद पर फजीलत रखता होगा। यही वजह है कि जब खलील इब्न अहमद फरायदी से पूछा गया कि मा हुआ दलील अन्ना अमीर अल-मुमिनीन इमामुल कुल, क्या दलील है कि अमीर अल-मुमिनीन तमाम उम्मत के इमाम हैं, क्या दलील है, तो खलील इब्न अहमद फरायदी जो कि इमाम का शागिर्द थे उसने एक जुमला कहा कि एहतियाजुल कुल इलैही वस्तगनाउहु अनिल कुल दलीलुन अला अन्नहु इमामुल कुल, पूरी उम्मत का अली का मोहताज होना, अली का पूरी उम्मत से बेनियाज होना, यही दलील है कि अली पूरी उम्मत का इमाम है। यानी रिवायतें नकल हुई हैं लेकिन आप कोई ज़ईफ़ से ज़ईफ़ रिवायत नहीं ला सकते कि कभी अली को कोई इल्मी मसला दरपेश हुआ हो और वो किसी उम्मती के पास गए हो, कोई ज़ईफ़ से ज़ईफ़ एक रिवायत दिखा दीजिए कि अली इब्न अबी तालिब को उम्मत में हुआ है ऐसा, लिहाजा कहा कि लौला अली जुल्ला हलक उमर, अगर अली ना होते तो फला हलाक हो जाता, ऐसे कई मसले पेश आए जिसमें अली ने मुश्किल कुशाई की, लेकिन कभी कोई एक मौका ऐसा नहीं आया कि अली को कोई मुश्किल पेश आई हो और अली किसी उम्मती के पास गए हों कि मेरी इस मुश्किल को हल कर, लिहाजा खलील इब्न अहमद फरायदी ने कहा। तो इस्तीफा हुआ, अब इस्तीफा हर नबी का हुआ, हर रसूल का हुआ, हर इमाम का हुआ, इनके इस्तीफा हुए, लेकिन इनके इस्तीफा में और रसूलुल्लाह के इस्तीफा में एक फ़र्क है, वो क्या फ़र्क है, उसी फ़र्क को बीबी ने बयान किया। इनका इस्तीफा बाद में हुआ है, रसूलुल्लाह का इस्तीफा कब हुआ है, उस वक्त हुआ है कि आलम कौन में या अल्लाह है या रसूलुल्लाह, यानी और कोई नहीं है, न ईसा न मूसा न इलियास न हारून न इब्राहिम न नूह न आदम, कोई नहीं है, कोई नहीं है, उस वक्त रसूलुल्लाह का इस्तीफा हो रहा है। और इस्तीफा का मतलब क्या है, चुन लेना, चुन लेने का माना क्या है, अब जब फल लेने जाते हैं तो क्या करते हैं, अब फलों को चुनते हैं, अब सब्जी लेने जाते हैं क्या करते हैं, सब्जी चुनते हैं, यानी जो अच्छी सब्ज़ी होती है ख़ास तौर पर जो तजुर्बेकार अफराद होते हैं वो जाते हैं और रेड़ी पर से फलों को चुनते हैं, सेब को चुनते हैं, मौसम्बी को चुनते हैं, किन्नू को चुनते हैं, सब्जियों को चुनते हैं, यानी आप चुन रहे होते हैं एक ऐसी चीज़ को जो उन तमाम में उन जैसा होकर भी उन जैसा नहीं होती, अब जो कि आपने यानी तमाम सेबों में उस सेब को ढूंढ रहे होते हैं कि होता तो वो भी सेब है लेकिन वो उन जैसा नहीं होता, इसीलिए अल्लाह ने फरमाया कि देखो ममा मोहम्मद, ये जो हमारा रसूल है, इल्ला बशरुम मिस्लुकुम, ये तुम्हारी तरह का बशर है, इस आयत से धोखा हो गया मुसलमानों को, कहा कि हमारी तरह का बशर है, वह हमारी तरह है, कहा नहीं है तुम्हारी तरह है, जिंस तुम्हारी तरह है लेकिन तुम जैसा नहीं है, लेकिन तुम जैसा नहीं है, लिहाजा कहा कि ला तजहरु लहू बिल कौल का जहरे बाज़कुम बाज़ा, हमारे रसूल का ऐसे मत पुकारो कि जैसे आपस में एक दूसरे को पुकारते हो,
یعنی یہ رسول تمہاری طرح کا رسول نہیں ہے. لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا, ہمارے رسول کو ایسے مت پکارو کہ جیسے تم آپس میں ایک دوسرے کو پکارتے ہو, یعنی تم الگ ہو اور یہ رسول اللہ الگ ہے. ایک سلوات پڑھ دیئے, محمد و آل محمد. تو استفاء ہوا جب کچھ نہیں تھا, یہاں تک کہ روایت کہتی ہے کہ جب عالم ذر میں امتحان لیا گیا, قرآن مجید کی آیت ہے کہ ہم نے عالم ذر میں ذریت آدم سے کیا لیا, میثاق لیا, عہد و پامان لیا. اس عہد کا نام کیا ہے؟ الستو بربکم, کیا میں تمہارا پروردگار نہیں ہوں؟ تو سب نے کہا کہ بلا, کیوں نہیں, آپ ہمارے پروردگار ہیں, اے خدا تو ہمارا پروردگار ہے. یعنی ذریت آدم کا مطلب کیا ہے؟ جتنے انسان اس دنیا میں آنے والے ہیں, اول آدم سے لے کر اور قیامت تک جتنے انسان اس دنیا میں آنے والے ہیں, سب کا عالم ذر میں خداوند کریم نے عہد و پیمان لیا. عالم ذر میں جب ہم ذرے تھے, عالم ذر میں, وہاں پر کہا کہ کیا میں تمہارا پروردگار نہیں ہوں؟ سب نے کہا کہ آپ ہمارے پروردگار ہیں, تم میں ہمارا پروردگار ہے. لیکن سب سے پہلا وہ بندہ کہ جس نے کہا بلا, وہ کون تھا؟ کہا انا اول من قال بلا. رسول اللہ فرماتے ہیں میں پہلی وہ ہستی تھا کہ جس نے عالم ذر میں سب سے پہلے بلا کہا, سب سے پہلے بلا کہا. اب جب یہ استعفیٰ ہو رہا ہے, اور استعفیٰ کب ہو رہا ہے کہ ابھی رسول اللہ دنیا میں نہیں آئے, اس وقت استعفیٰ ہو رہا ہے. اب کوئی اشکال کرنے والا اشکال کرے کہ بھائی ابھی سے کیسے منتخب کر لیا آپ نے, ابھی تو یہ دنیا میں آیا نہیں, آپ نے تو دیکھا ہی نہیں اس کا کردار کیا ہوگا, نہ اس کی نمازیں آپ نے دیکھی, نہ اس کے روزے آپ نے دیکھے, نہ اس کا حج آپ نے دیکھا, نہ اس کا جہاد آپ نے دیکھا, تو کیسے آپ نے استعفیٰ کر لیا؟ مولا کائنات امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام, مولا اشار فرماتے ہیں کہ کفمی میں اس روایت کو نقل کیا, اتفاق سے جمعہ کا دن تھا اور عید غدیر کا دن تھا, یعنی 17 ذی الحج تھی اور جمعہ کا دن تھا. اسی دن میرے مولا نے خطبہ اشار فرمایا, اس خطبے میں پہلے خداوند کریم کی حمد و ثنا کی اور پھر کہا کہ اشہد ان محمد ان عبدہ و رسولوں, میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کے رسول اور اس کے بندے ہیں. پھر فرمایا کہ استخلصہ فی القدم علی سائر الامم, اللہ نے محمد کو اپنے آپ سے مخصوص کر لیا, اپنے آپ سے مخصوص کر لیا. فی القدم, کب؟ فی القدم یعنی قدیم ایام سے, یعنی جب سے محمد خلق ہوئے ہیں, بلکہ شاید اس سے بھی پہلے سے, جب محمد خلق نہیں ہوئے تھے اس سے بھی پہلے. استخلاص کا معنی کیا ہوتا ہے؟ استخلاص کا معنی ہوتا ہے کہ کسی چیز کو بالکل خالص کر لینا. دودھ ہے, دودھ سے کئی چیزیں بنتی ہیں, اس سے پنیر بھی نکلتا ہے, اس سے دیگر چیزیں بھی نکلتی ہیں, لیکن جو مکھن ہوتا ہے وہ بالکل خالص ہوتا ہے, خالص چیز. استخلاص کہتے ہیں اس کو, استخلاص کرنا, اس عمل کو کہتے ہیں استخلاص, چھاننا, اپنے سے مختص کر لینا. استخلصہ فی القدم, مولا کائنات فرماتے ہیں کہ اللہ نے اپنے حبیب کو اپنے آپ سے مختص کر لیا زمانے قدیم میں ہی. علی سائر الامم, تمام امتوں پر, یعنی رسول اللہ کی فضیلت تمام امت پر ہے, آدم سے لے کر قیامت تک جتنی امتیں آنے والی ہیں تمام پر اللہ کے رسول کی فضیلت ہے. استخلصہ فی القدم علی سائر الامم, تو کیسے استخلاص کیا؟ علی علم منہ. کیوں استخلاص ہوا؟ یہ اس وجہ سے ہوا کہ ابھی رسول اللہ دنیا میں نہیں آئے ہیں, ابھی رسول اللہ نے کوئی کام انجام نہیں دیا, رسالت کو نہیں پہنچایا, جہاد نہیں کیا, نماز نہیں پڑھی, روزہ نہیں رکھا, لیکن علی علم منہ, خداوند کریم جانتا تھا کہ محمد کا کردار کیا ہوگا, وہ جانتا تھا, اللہ جانتا تھا کہ میں جس رسول کو بھیج رہا ہوں اس کا کردار کیا ہوگا, لہذا اس کو سب سے افضل ہونا چاہیے. علی علم منہ انفردہ عن التشاکل والتماثل من ابناء الجنس, رسول خدا کو بھیجا اور رسول اللہ کو سب سے منفرد بنایا, سب سے منفرد یعنی رسول اللہ کی نہ تو کوئی شبیہ ہے, نہ کوئی مثل ہے, نہ کوئی نظیر ہے, کس میں نہیں ہے. من ابناء الجنس یعنی آدم سے لے کر قیامت تک جتنے بندوں کو اٹھا لیجئے, ان تمام بندوں میں نہ رسول اللہ کا کوئی مثل ملے گا, نہ کوئی نظیر ملے گی. اور اگر ابنائے جنس سے مراد منطق والا جنس لیا جائے,
یعنی اللہ مولا کائنات فرمانا چاہتے ہیں کہ حتیٰ اگر انبیاء میں بھی ڈھونڈنا چاہو کہ کوئی محمد جیسا مل جائے، کہ انبیاء میں جب محمد جیسا نہیں ملے گا تو امت میں محمد جیسا کہاں سے مل جائے گا؟ امت میں محمد جیسا نہیں مل سکتا ہے۔ عزیزان گرامی، یہاں پر میں نے آپ کی زحمت کو تمام کیا کہ اگرچہ کہ میں پورا خطبہ بیان نہیں کر پایا، لیکن بالآخر ایک خلاصہ میں نے آپ کی خدمت میں پیش کر دیا اس خطبے کا۔ یقیناً مطالعہ کیجیے، ایام فاطمیہ ہیں، بیوی کی مناسبت سے اس خطبے کے ترجمے بھی ہو چکے ہیں اور پی ڈی ایف فائل میں بھی یہ خطبے موجود ہیں۔ اس خطبے کا مطالعہ کیجیے کہ اس میں بیوی کیا فرمانا چاہتی ہیں اور اپنے ایمان کو تازہ کیجیے۔ وہی بیوی جو کہ دربار میں گئیں اپنے حق کو ثابت کرنے کے لیے، آخر یہ نوبت ہی کیوں آئی؟ کبھی کوئی مسلمان سوچے تو صحیح، آخر کیا مجبوری آن پڑی تھی کہ فاطمہ کو شب کی تاریکی میں دفن کیا گیا؟ فاطمہ کا غسل شب کی تاریکی میں ہوا، فاطمہ کا حنوط اور کفن شب کی تاریکی میں ہوا، آخر کیا وجہ تھی؟ سوال کرے کوئی امت سے کہ فاطمہ کے جنازے پر کتنے لوگ تھے نماز پڑھنے والے، کن کن افراد نے نماز جنازہ پڑھی؟ بھائی رسول اللہ کی بیٹی اس دنیا سے جا رہی ہیں، کوئی معمولی ہستی نہیں ہے۔ لیکن پھر جواب وہیں مل جاتا ہے کہ جس امت نے رسول کا جنازہ چھوڑ دیا تو وہ رسول کی بیٹی کے جنازے پر کیا خاک آتے ہیں؟ ایسی کیا مجبوری ہوئی تھی، ایسی کیا مصیبت آن پڑی تھی کہ بی بی فاطمہ وصیت کر کے جا رہی ہے؟ یہاں تک کہ روایت کہتی ہے کہ جب آخری لمحات آئے، جناب اسما سے کہا کہ دیکھو میں حجرے میں جا رہی ہوں، جب تک میری تسبیح کی آواز آتی رہے سمجھ لینا کہ فاطمہ زندہ ہے، اور جب تسبیح کی آواز آنا بند ہو جائے تو سمجھ لینا کہ فاطمہ کی روح پرواز کر چکی ہے۔ اسما بیٹھی ہوئی تھی حجرے کے کنارے کہ اتنے کیا دیکھا کہ فاطمہ کی تسبیح کی آواز نہیں آتی، ایک مرتبہ صدا دینا شروع کی، یا بنت محمد المصطفیٰ، کوئی آواز نہیں آئی۔ یا بنت خیر من حملت النساء، اے کائنات کی سب سے افضل ہستی کی بیٹی، کوئی آواز نہیں آئی۔ فاطمہ ایک مرتبہ حجرے میں داخل ہوئی، ایک مرتبہ چادر کا دامن ہٹایا، جو دیکھا تو کیا دیکھا کہ فاطمہ کی روح پرواز کر چکی ہے۔ اسما فاطمہ کے سرحانے بیٹھ گئی ہیں اور ایک مرتبہ گریہ زاری کر رہی ہیں کہ اتنے میں دق الباب ہوا، دیکھا تو کیا دیکھا کہ فاطمہ کے دو شہزادے حسن اور حسین چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، ایک کی عمر 6 سال ہے، ایک کی عمر 5 سال ہے، دو شہزادے گھر میں داخل ہوئے۔ جیسے ہی گھر میں داخل ہوئے نا، اسما نے شہزادوں سے کہا، شہزادوں آؤ کھانا کھا لو، میں تمہارے لیے کھانا لگا دیتی ہوں۔ اسما آپ تو جانتی ہیں کہ ہم نے اماں کے بغیر کبھی کھانا نہیں کھایا ہے۔ کہا کہ تمہاری والدہ آرام فرما رہی ہیں، استراحت فرما رہی ہیں، تم کھانا کھا لو۔ کہا نہیں، یہ ہماری والدہ کے آرام کا وقت نہیں ہے، ایسے موقع پر ہماری والدہ استراحت نہیں فرماتی۔ یہ کہہ کر ایک مرتبہ اسما نے کہا کہ جاؤ، تمہاری والدہ صحن میں لیٹی ہوئی ہے۔ اب دونوں بچے بڑے اپنی والدہ کے جانے، ایک مرتبہ دونوں بچے پکار رہے ہیں، یا اما یا اما، فاطمہ کوئی جواب نہیں دیتی، کوئی جواب نہیں دیتی۔ جب کوئی جواب نہیں آیا نا، تو بڑا بیٹا حسن ایک مرتبہ فاطمہ کے سینے سے لپٹ گیا، اور چھوٹے بیٹے کو جب سینے پر جگہ نہ ملی تو حسین فاطمہ کے قدموں میں بیٹھ گئے، اور قدموں میں بیٹھ کر فاطمہ کے قدموں کا بوسہ لینے لگے، اور ایک ہی جملہ کہتے تھے، یا امہ کلمینی، یا امہ کلمینی، اما جان ہم سے گفتگو کیجئے، اما جان ہم سے گفتگو کیجئے۔ فاطمہ کی کوئی آواز نہ آتی تھی۔ ایک مرتبہ اسما نے بچوں کو الگ کیا، کہا کہ جاؤ بابا کو جا کر خبر کرو۔ دونوں بچے بیت الشرف سے نکلے، راستے میں علی ابن ابی طالب سے ملاقات ہوئی، کہا بابا ہماری ماں اس دنیا میں نہ ہی رہی، اتنا سننا تھا کہ ایک مرتبہ علی جیسا شجاع شخص غشی تاری ہوئی، منہ کے بل زمین پر گر پڑے، اور جب افاقہ ہوا تو ایک جملہ کہا کہ فاطمہ تمہارے جانے کے بعد علی کس سے اپنی مصیبتیں کا حال بیان کرے گا؟ فاطمہ میری مشکل کشا تم تھی، کائنات کا مشکل کشا علی ابن ابی طالب، اور علی ابن ابی طالب کی مشکل کشا فاطمۃ الزہرا۔
अब फातिमा दुनिया से चले गई, अब अली का क्या होगा? अजरकुम अल्लाह। अली इब्ने अबी तालिब घर में तशरीफ लाए, एक मरतबा जनाब सलमान से कहा कि सलमान मदीने वालों से कह दो कि हमने जनाजे को मौखर कर दिया है, अपने घरों को चले जाएं। सब के सब अपने घरों को चले गए। इतने में रात की तारीकी छाई। अली ने न जाने किस तरीके से बच्चों को समझाया होगा कि देखो बच्चों रो जरूर, लेकिन इतनी आवाज से ना रोना कि तुम्हारी आवाजें मदीने वाले सुन ले, इसलिए कि तुम्हारी वालिदा ने वसीयत की है कि कोई मेरे जनाजे में शिरकत ना करे। अब मुझे नहीं मालूम कि कैसे हसन ने सबर किया होगा, कैसे हुसैन ने सबर किया होगा, कैसे जैनब ने सबर किया होगा, लेकिन अली ने समझाया होगा बच्चों देखो गिरिया करना, लेकिन इतनी बुलंद आवाज से गिरिया ना करना। मैं कहूंगा हाय हुसैन की यतीमा सकीना, जो जब अपने बाबा को गिरिया करती थी, कभी शिमर ताजियाने मारता था, कभी शिमर तवाजे मारता था। अजरकुम अल्लाह। रात की तारीकी में गुस्ल दिया गया। गुस्ल देते देते अली ने चीख मारी। जब किसी ने पूछा कि अली क्यों चीख मारी, कहा हाय फातिमा की पसलियां, फातिमा ने मुझसे भी छुपा कर रखा, हाय फातिमा का बाजू के जिस बाजू पर नील पड़ गया। ये कहकर एक मरतबा अली ने फातिमा को गुस्ल दिया, जनाजा तैयार हुआ। जब जनाजा तैयार हो गया ना, तो एक मरतबा अपने बच्चों को बुलाया, कहा आओ ए हसन, आओ ए हुसैन, आओ जैनब, आओ उम्मे कुलसुम, हलुम्मु तसव्वुदु मिन उम्मिकुम, ए बच्चों आओ अपनी माँ का आखिरी दीदार कर लो। अब जनाजा रखा हुआ है, सामने बच्चे खड़े हुए हैं और हसरत भरी निगाह से अपने माँ का जनाजा देखते हैं। इतने में बच्चों ने बोलना शुरू किया, अम्मा जान आप पर हमारा सलाम हो, जब हमारे नाना से मुलाकात हो तो कहना कि हमारा सलाम हो, और हमारे नाना से कहना कि हम गरीब हो गए। अरे गुर्बत का नाम सुनना था कि रिवायत कहती है एक मरतबा बंदे कफन टूटे, फातिमा ने अपने दोनों हाथों को बाहर निकाला और हुसैन को अपने सीने से लगा लिया। अरे हुसैन रोते जाते थे कि इतने में फरिश्ते की आवाज आई, ए अमीरुल मोमिनीन, अरे हुसैन को फातिमा से जुदा कीजिए, वरना अर्श पर ऐसा मातम बर्पा होगा कि दुनिया में कयामत बर्पा हो जाएगी। मैं कहूंगा बीवी आप अभी मदीने में हैं, मदीने में आपसे फातिमा हुसैन के जबान से गुर्बत का नाम नहीं सुना गया, करबला में क्या करेंगी? जब शिमर मलून हुसैन की पुश पर सवार होगा, तेरा सरबतों से हुसैन का गला काट रहा होगा। अरे एक बूढ़ी माँ हुसैन के पास खड़ी हुई होगी और कह रही होगी ए शिमर मलून, अरे हाय मेरा माँ जाया, मेरे बच्चे के खुश्क गले पर ऐसे खंजर न चला। अला लानत अला अल-क़ौम अज़-ज़ालिमीन वसयअलमु अल्लज़ीना ज़लमू अय्युल क़ल्बी यन्क़लिबू।